वीडियो के नीचे ऐसे बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें तथा रेगुलर वीडियो पाने के लिए घंटी भी दबाएं। नमस्कार मित्रों, मैं विकी सैनी आपके अपने YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं रेलवे की जो आरआरबी का टेक्नीशियन और एएलपी का जो सेकंड स्टेज सीबीटी का फाइनल रिजल्ट जारी किया गया था। दोस्तों, प्रोविजनल रिजल्ट था जिसमें अभी उसको स्थगित कर दिया गया है, मतलब कैंसिल कर दिया गया है उस रिजल्ट को, और अब एक नया रिजल्ट जारी किया जाएगा। संशोधित रिजल्ट होगा जिसमें पूर्ण रूप से जो अभ्यर्थी फेल हो चुके हैं पहले वो सफल हो सकते हैं, और जो सफल घोषित किए जा चुके थे वो फेल हो सकते हैं। उसका क्या रीज़न है वो भी मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें क्या हुआ था कि आरआरबी ने जो पहले आंसर की जारी की गई थी उसमें आंसर की में आरआरबी ने कुछ और उसका आंसर माना है, जबकि ऑथेंटिक जो बुक हैं उसमें साथ ही साथ में गूगल, विकिपीडिया आदि पर आंसर तो सही दिया गया है, फिर भी आरआरबी कुछ और आंसर मान रही है कई पेपरों में। तो कई अभ्यर्थियों के साथ में ऐसा हुआ है। जैसा कि आपको पता है 10 पारी में अलग अलग ये परीक्षाएं चली थी। 10 दिन तक इन परीक्षाओं का आयोजन करवाया गया था। तो उसके हिसाब से कई अभ्यर्थियों को यहाँ पर बहुत ही बड़ी खुशखबरी हो सकती है उनके लिए जो फेल हो गए थे, जिनको आशा है कि हम 1-2 नंबर से रह रहे हैं, तो वो यहाँ पर सफल घोषित किए जा सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मास्टर पेपर के अनुसार कुछ प्रश्न आरआरबी ने डिलीट कर दिए थे। मान लीजिए कई पेपरों में 2 प्रश्न डिलीट हो गए थे, लेकिन उसका फाइनल रिजल्ट जब विद्यार्थियों ने चेक किया तो उसके मास्टर पेपर में 1 ही प्रश्न डिलीट हुआ पाया गया है, और उसके आंसर फाइनली जो रिजल्ट है उसके स्कोर कार्ड में गड़बड़ी पाई गई है। तो यहाँ पर स्कोर कार्ड भी पूर्ण रूप से चेंज होने वाला है आपका, और रिजल्ट भी आपका पुनः जारी किया जाएगा। तो इन सभी दोस्तों के लिए बहुत ही खुशखबरी है दोस्तों। तो एक बार पुनः रेलवे इसका रिजल्ट जारी करेगा, जिसके संबंध में आपको फिर जो भी नई सूचना होगी अपडेट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कर दें। इसके अलावा आपका किसी भी प्रकार का कोई डाउट या क्यूरीज है तो वीडियो के नीचे कमेंट के माध्यम से हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ में मैं आपको जानकारी दे दूं कि इसी चैनल पर आपको रेलवे का जो डी ग्रुप है उसके सभी जोनों की यहाँ पर फॉर्म, अब तक कितने फॉर्म किस जोन से भरे जा चुके हैं, किस जोन से एक पोस्ट पर कितने अभ्यर्थी जो है परीक्षा देंगी, वो संपूर्ण जानकारी मैं अपलोड करने वाला हूं। तो अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। 1-2 दिन में आपको ये जानकारी उपलब्ध करवा दी जाएगी। थैंक यू वंस अगेन फॉर वॉचिंग।